क्या गोट फार्मिंग करना है। देखो गोट फार्मिंग अच्छा बिजनेस है। इसमें क्या है ना कि मटन से लेके मिल्क दोनों का डिमांड काफ़ी ज़्यादा रहता है, इससे अच्छा पैसा कमा सकते हो। देखो अगर इसमें डिमांड की अगर बात करें ना तो इंडिया ऐसा देश है जिसमें कुछ ही पर्व त्यौहार ऐसा है ना, अगर उसको छोड़ देते हैं तो बाकी सब में इसका डिमांड काफ़ी ज़्यादा है ना। कुछ भी पूजा होता है तो बकरा का डिमांड बढ़ जाता है, उसका चाहिए ही चाहिए। तो अगर ये गोट फार्मिंग का बिजनेस करना चाहते हो तो देखो शुरुआत में तुमको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, लगभग 2 से 3 लाख रुपए लगाओगे शुरुआत में, मतलब इन्वेस्टमेंट थोड़ा ज़्यादा लगेगा है ना, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। जैसे कि देखो शुरुआत में तुमको 8-10 तुमको अच्छे ब्रीड के गोट लाने होंगे, शेल्टर बनवाना होगा, फीडिंग हो गया, इन सब में इन्वेस्टमेंट तुमको लगने वाला है ना। उसके बाद अगर प्रॉफिट की बात करें तो देखो इस बिजनेस में तुम जितना ज़्यादा गोट के हेल्थ पे ध्यान दोगे, उसको ब्रीडिंग पे, अच्छे क्वालिटी के अगर गोट तुम जितना लाओगे उतना ही ज़्यादा इस तुम्हारा बिजनेस का डिमांड बढ़ेगा।